आज ये सुबह ही मेरे संज्ञान में मामला आया है कि बीच का एक पैनल है लगभग 10-12 मीटर का, वो धँसा है। उसमें विज़िट भी कर ली गई है, थानाध्यक्ष भी वहाँ पे गए थे, हमारी रेवेन्यू की टीम भी थी और ये पीडब्ल्यूडी वाले भी थे। तो अभी इनकी एक संयुक्त रिपोर्ट मेरे पास आनी है, लेकिन प्रथम दृष्टया उसमें यही है कि अभी उसको भारी वाहनों का उसमें आवाजाही को जो है सुरक्षा की दृष्टि से बंद करा जाएगा और बाकी फिर उसमें रिपेयर की कार्रवाई करी जाएगी। कारण अगर विभागीय जो कारण तो रिपोर्ट देंगे उसी के बाद मैं बता पाऊँगा, क्योंकि अभी एक संयुक्त उन्होंने निरीक्षण करा है, तो इसकी जो रिपोर्ट आएगी उसी के बाद पता लग पाएगा कि क्या कारण रहा है उसका।